हेलो एवरीवन, दिस इज़ डॉक्टर कोमल काशीकर। आज हम लोग बात करने वाले हैं कफ के बारे में। तो कफ मतलब क्या? बच्चों से लेके बूढ़ों तक जिनको भी अगर कंटिन्यू दिन भर में छींकी आ रही हो, या किसी को साइनस का प्रॉब्लम हो, यहाँ पे पेन हो, या फिर उनको ऐसा फील हो रहा हो कि छाती में कहीं पे या फिर दिमाग में कहीं पे अगर कफ जमा हो, तो उन लोगों के लिए वी आर प्रोवाइडिंग द एक्सेलेंट एंड द रूट कॉज एनालिसिस ट्रीटमेंट। ये परमानेंट सॉल्यूशन होगा। इसके बाद आपको कफ का प्रॉब्लम कभी नहीं होगा। फॉर दिस डू विजिट एट लारिश आयुर्वेद, तुकडोजी स्क्वायर, नागपुर। थैंक यू।